لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، مولانا ومولى الثقلين، جد الحسن والحسين، أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هذا حسين فعرفوا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اذان ایمانی و معزز سامعین کرام، پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللهم صل على محمد و آل محمد. امام حسین علیہ السلام کے سلسلے سے ارشاد فرماتے ہیں: ھذا حسین فعرفوا، یہ حسین ہے انہیں پہچانو، یہ حسین ہے ان کی معرفت حاصل کرو. یاد رکھیے گا کہ معرفت کا حکم ہمیں دیا گیا ہے، اور معرفت کا حکم اسی لیے دیا گیا ہے کہ ان کی معرفت کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ اہل بیت وہ ہیں کہ جنہیں سمجھنا سب کے بس کی بات نہیں ہے. اہل بیت اتنی آسانی سے نباغوں میں آنے والے نہیں ہیں. امام حسین کی معرفت کے لیے حکم دیا گیا، اور امام حسین کی سیرت سے متعلق میں نے چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کر دیں. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے کہ جس سے زمین والے بھی شفا پاتے ہیں اور آسمان والے بھی شفا پاتے ہیں. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے کہ اگر کوئی ان سے منسلک ہو جائے تو دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے کہ اگر امام حسین کی معرفت کسی کو حاصل ہو جاتی ہے تو وہ کسی سے پھر خوف زدہ نہیں ہوتا سوائے اللہ کے. اور یاد رکھیے، جو اللہ سے خوف کھاتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے، وہ دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا. یہی وجہ ہے، تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، حسین کے چاہنے والوں کی، حسین کے ماننے والوں کی، حسین سے محبت کرنے والوں کی. جس نے حسین کو اپنا رہبر، جس نے حسین کو اپنا امام، اور جس نے حسین کو اپنا آئیڈیل بنا لیا، پھر وہ دنیا میں کسی بھی طاقت سے نہیں ڈرتا، ہر طاقت سے لڑنے کی، ہر طاقت سے ٹکرانے کی ہمت رکھتا ہے اور جرأت رکھتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. امام حسین کو جتنا سمجھا جائے، امام حسین کو جتنا پہچانا جائے، کم ہے. امام حسین اس شخصیت کا نام ہے کہ میں نے کہا زمین والوں کو بھی شفا دیتے ہیں، آسمان والوں کو بھی شفا دیتے ہیں. یہی وجہ ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا. جناب امام حسین کی ولادت کے وقت کا کہ فطرس آیا اور اسے شفا ملی. آئیے ایک واقعہ اسی سلسلے سے اور ملتا ہے. جناب سلمان فارسی کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ میں، علیکم السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں حاضر تھا،
کہ پیغمبر کی خدمت میں تحفے کے طور پر بطور تحفہ انگور پیش کیا جاتا ہے، جبکہ اس وقت اس کا موسم نہیں تھا۔ پیغمبر اسلام کی خدمت میں جب بطور تحفہ انگور دیا گیا تو پیغمبر نے مجھ سے کہا کہ اے سلمان، جاؤ اور میرے نواسوں حسن اور حسین کو لے کر آؤ تاکہ وہ بھی میرے ساتھ یہ انگور تناول فرمائے۔ جناب سلمان فارسی کا بیان ہے کہ میں چلا اور جانے کے بعد صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر گیا، اور جانے کے بعد دروازے کو کھٹکھٹایا، مگر مجھے وہاں سے خبر ملی کہ امام حسنین یہاں پر نہیں ہے۔ جب یہ خبر ملی تو واپس آیا، آنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے خبر دی کہ وہ تو گھر میں نہیں ہیں تشریف فرما۔ کہا پھر کہا کہے کہا اس کی خبر کسی کو نہیں ہے۔ پیغمبر پریشان ہو گئے کہ آخر گئے کہاں، اور اتنے پریشان ہوئے پیغمبر کہ فرماتے ہیں کہ جو بھی امام حسن اور امام حسین کو میرے پاس لے کر آئے گا میں اسے جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، کہ جو امام حسن کو امام حسین کو صرف میرے پاس لے کر آئے گا اسے میں جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ اب پیغمبر پریشان ہو، لیکن امام حسین کی کوئی خبر نہیں۔ کہ اتنے میں جبریل امین نازل ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پیغمبر اسلام پریشان ہے۔ پریشانی کا سبب پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ بتائیے کہ آپ پریشان کیوں ہوئے، پریشانی کا سبب کیا ہے؟ کہا امام حسنین کہیں چلے گئے ہیں، نظر نہیں آتے، مجھے یہودیوں کے شر سے خوف ہے، ان کی شرارت سے خوف ہے۔ تو جبریل کہتے ہیں یہودیوں کی بات تو ایک طرف، مگر آپ منافقوں سے بھی ہوشیار رہیے گا، یہ بھی اچھے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جبریل پیغمبر کو آگاہ کر رہے ہیں کہ دیکھیے آپ کو یہودیوں سے اتنا خطرہ نہیں ہے جتنا منافقوں سے ہے۔ کہا منافق؟ تو بہرحال خبر آ کے دی، فرشتوں نے پتہ لگایا کہ کیا ہے، کہ ایک باغ ہے جہاں پر امام حسن اور امام حسین کسی پیڑ کا سہارا، کسی درخت کا سہارا لے کر ایک دوسرے کی ماہوں میں باہیں ڈال کر سوئے ہوئے۔ جب خبر ملی پیغمبر اسلام چلے، اس باغ کی جانب چلے، جب باغ کے قریب پہنچے تو کیا دیکھا کہ دونوں شہزادے ایک دوسرے کی ماہوں میں ڈالے آرام فرما رہے ہیں، سو رہے ہیں، اور کیا دیکھتے ہیں کہ ایک خوفناک جانور، ایک خوفناک جانور اپنے منہ میں پھولوں کی ٹہنی یا پھول لے کر اس انداز سے بیٹھا ہے کہ گویا امام حسنین کو ہوا دے رہا ہو۔ جب پیغمبر قریب گئے تو اس نے پھول کو ایک طرف چھوڑ دیا، اپنے منہ سے چھوڑا اور گویا ہوا۔ پیغمبر نے پوچھا تم کون ہو؟ کہا کہ اے اللہ کے حبیب، آپ مجھے جس حالت میں دیکھ رہے ہیں مجھے ایسا نہ سمجھیے، میں کوئی جانور نہیں ہوں خوفناک۔ کہا پھر؟ کہا میں ایک فرشتہ ہوں، اللہ کے امر میں مجھ سے کچھ کوتاہی ہو گئی کہ جس کے عوض مجھے یہ سزا دی گئی کہ مجھے خوفناک جانور کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا اور زمین پر بطور سزا بھیج دیا گیا۔ اللہ اکبر، یہ فرشتہ ہے کہ جسے کوتاہی کی بنیاد پر سزا ملی، خوفناک جانور بنا دیا گیا۔ پیغمبر اسلام سے عرض کرتا ہے کہ اے حبیب خدا، آپ میرے حق میں دعا فرما دیجئے تاکہ مجھے شفا مل جائے، تاکہ میں اس سزا سے بری ہو جاؤں۔ پیغمبر نے خود دعا نہیں کی، تاریخ بتاتی ہے کہ پیغمبر امام حسنین کے قریب گئے، سر پر شکوت سے ہاتھ پھیرا، دونوں شہزادے بیدار ہوئے، اس کے بعد امام حسن اور امام حسین سے فرمایا اے میرے بچوں، ارے اس فرشتے کے حق میں دعا کر دو تاکہ اسے سزا
जिसकी आज़ादी हो जाए। एक मर्तबा इमाम हसनैन दुआ करते हैं, ऐ पालने वाले तुझे मेरे जलीलुल कदर नाना का वास्ता, ऐ पालने वाले तुझे तेरे हबीब का वास्ता, ऐ पालने वाले तुझे मेरी माँ फातिमा का वास्ता, ऐ पालने वाले तुझे मेरे बाबा अली मुर्तजा का वास्ता, इसे इसकी सजा से बरी कर दे। तारीख बताती है कि इधर दुआ कबूल हुई और उसकी फरिश्ता आया और आने के बाद मलक को बशारत देता है कि इनकी दुआ की वजह से अल्लाह ने तेरी सजा को माफ कर दिया है, अल्लाह ने तेरी सजा को माफ कर दिया है। तो मालूम यह चला कि इमाम हसन और इमाम हुसैन की ज़ाते गिरामी वो है कि सिर्फ जमीन वालों को शफा नहीं देते बल्कि आसमान वालों को भी शफा देते हैं। अरे जिसकी दुआ से फरिश्तों को शफा मिल जाए, अगर वो उम्मत की बख्शिश की दुआ कर दे तो क्या उम्मत नहीं बख्शी जा सकती। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये है इमाम हुसैन और इमाम हुसैन की दुआ का ये असर है कि फरिश्ते शिफा पा रहे हैं, जो इनके दर से आकर मिला वो कामयाब और कामरान हो गया। और याद रखिए, मलक आकर ख़बर देता है कि वो जब आसमान की तरफ गया है तो फरिश्तों ने आके ख़बर की थी कि वो फरिश्तों के दरमियान फ़ख्र व मुबाहात करता फिर रहा है कि मेरे जैसा कौन है कि मुझे शफा हसनैन से मिली है। अल्लाह अकबर। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हुसैन को पहचानिए, पैगंबर पहचानने का हुक्म दे रहे हैं कि हाज़ा हुसैन फ़आरिफ़ू, इन्हें पहचानिए। इमाम हसन और इमाम हुसैन की ज़िंदगी को देखिए, इमाम हुसैन की ज़िंदगी के बहुत से वाक़ियात और इबरत अंगेज़ वाक़ियात। वो अफराद कि जो गुनाहों में मुब्तला होते हैं और गुनाहों से निजात चाहते हैं, कोशिश करते हैं कि हम गुनाह में मुब्तला ना हों, मगर उसके बावजूद भी गुनाहों से नहीं बच पाते, उन्हीं अफराद में से एक शख्स इमाम हुसैन की खिदमत में आता और आने के बाद अर्ज़ करता है, मौला मैं बहुत बड़ा गुनाहगार, गुनाहों में मुब्तला रहता हूँ, बहुत चाहता हूँ कि गुनाहों में मुलव्विस ना हो, लेकिन उसके बावजूद मैं गुनाहों से बच नहीं पाता। मौला फरमाते हैं कि अगर तुझे गुनाह करने का इतना ही शौक़ है तो गुनाहों से नहीं बच पाता, तो मेरी चंद बातें अपने दिलों में बैठा ले, उसके बाद जितना चाहे गुनाह कर। अल्लाह पर इमाम फरमाते हैं जितना चाहे गुनाह कर। कहा क्या? कहा कि वो जगह तलाश कर कि जहाँ पर खुदा की हुकूमत ना हो, खुदा की हुकूमत से निकल जा, उसके बाद जितना चाहे गुनाह कर। अल्लाह अकबर। खुदा की हुकूमत से निकल जा, फिर उसके बाद जितना चाहे गुनाह कर। उसके बाद मौला फरमाते हैं कि सुन, अगर तू गुनाह करता है तो इतना बाख्तियार हो जा कि जब तेरी रूह कब्ज करने के लिए मलकुल मौत आए तो मलकुल मौत से कह देना कि तू मेरी रूह कब्ज नहीं कर सकता। अगर इतना बाख्तियार हो जा तो जितना चाहे उतना गुनाह कर। ये इमाम बता रहे हैं कि अगर ऐसी जगह तलाश कर कि जो खुदा की मिल्कियत से दूर हो तब गुनाह कर, ऐसी कुव्वत और अख्तियार अख्तियार कर ले कि जब मलकुल मौत फरिश्ता आए रूह कब्ज करने के लिए तो तू इनकार कर पाए। उसके बाद फरमाते हैं कि ऐसी जगह तलाश कर कि जहां से परवरदिगार तुझे न देख रहा हो, फिर उसके बाद जितना चाहे उतना गुनाह कर। अल्लाह अकबर। इमाम बता रहे हैं कि देखो, गुनाह करने वालों के ये ज़हन में होना चाहिए कि हम जैसे भी हैं, जिस हालत में भी हैं, खुदा के मुल्क से बाहर नहीं हो सकते और हमारे हर अमल को
इंसान के जहन में यह तसव्वुर होगा कि हमारे अमल को खुदा देख रहा है, तो यकीनन वो गुनाहों से दूर होता हुआ नजर आएगा। सलावात पर मुहम्मद व आले मुहम्मद। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में मिलता है। देखिए कभी कभी ऐसा होता है कि एक एक जुमले में बड़ी बड़ी हिकमतें हुआ करती हैं, और ख़ासकर अइम्मा मासूमीन के कलाम में। इमाम अलैहिस्सलाम के बारे में मिलता है कि एक बज़्म में अक्ल के मौजू पर गुफ्तगू हो रही थी, जिसमें माविया खुद बैठा हुआ था। उस बज़्म में अक्ल के सिलसिले से मौला फरमाते हैं, ला यकमुलुल अक्ल इल्ला बे इत्तेवाइल हक। इमाम हुसैन फरमाते हैं कि अक्ल उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकती जब तक हक का इत्तेवा ना किया जाए, हक की पैरवी ना की जाए। क्या मतलब? मतलब ये है कि जब तक इंसान अक्ल का हक का साथ नहीं देगा, हक का इत्तबा नहीं करेगा, तब तक अक्ल तकमील तक नहीं पहुंच सकती। और ये कब कह रहे हैं मौला? उस वक्त कह रहे हैं कि जब बज़्म में माविया बैठा हुआ है। यानी इमाम हुसैन बताना चाह रहे हैं कि देखो हक क्या है, जब तक हक का इत्तबा और पैरवी ना की जाए, इंसान की अक्ल मंजिल कमाल तक नहीं पहुंचती। अब आइए जानिए हक क्या है। पैगंबर फरमाते हैं हक अली का नाम है, हक अली का नाम है। यानी हुसैन माविया से कह रहे हैं कि देखो चाहे जितना इंसान अकलमंद बन जाए, जब तक अली का इत्तबा ना करेगा तब तक उसकी अक्ल कामिल हो ही नहीं सकती। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। यही वजह है पैगंबर की दुआ है, परवरदगार हक को उधर मुड़ना जिधर अली मुड़े। यही वजह पूरी तारीख उठाकर देख लीजिए, जहाँ जहाँ अली है वहाँ वहाँ हक, जहाँ जहाँ अली है वहाँ वहाँ हक है। और आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जब जब मुसलमान मुसीबतों में मुब्तला हुआ, फैसला न कर सका कि हक किसके साथ है और हक किसके साथ नहीं है, अल्लाहु अकबर, हक किसके साथ है, हक किसके साथ नहीं है, तब तब अली को याद किया। और याद रखिए, चाहे अली की दौरे खिलाफत ना रही हो, उसके बावजूद जब जब अली दरबार में गए हैं, हक के साथ फैसला किया है। और ना हक को यह ऐलान करना पड़ रहा है कि अगर अली ना होते तो हम हलाक हो जाते। क्या मतलब? इसका मतलब जब जब अली जहाँ जहाँ भी होंगे वहाँ हक होगा। तो याद रखिए मेरे दोस्तों, अक्ल, इमाम हुसैन ने बहुत अहम जुमला इरशाद फरमाया है, ला यकमुलुल अक्ल इल्ला बे इत्तेवाइल हक। अक्ल की तकमील बगैर इत्तेवाए हक के मुमकिन नहीं। और जहाँ तक अक्ल का सवाल, याद रखिए यही अक्ल है कि जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने आपको अशरफुल मखलूकात कहा। यही अक्ल है कि जिसकी बुनियाद पर इंसान अशरफुल मखलूकात है, तमाम मखलूकात में सबसे अफजल। और खुद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद, इमाम फरमाते हैं दुनिया के लोगों को अपनी इबादत के अवस वो मर्तबा हासिल नहीं होता जो मर्तबा एक अकलमंद को हासिल होता है। ये है अक्ल की पहचान। और याद रखिए कि इसका भी बड़ा दारोमदार है, इंसान अगर गैर आकिल है तो कहा गया ना कि अहमकों से दोस्ती ना करो, वो तुम्हारा फ़ायदा भी करना चाहेगा तो नुकसान कर डालेगा। हर काम में अक्ल का दखल है।
अक्ल की अहमियत है। इमाम फरमा रहे हैं अक्ल की तकमील इत्तबाए हक के बग़ैर मुमकिन नहीं। और याद रखिए, दूसरों की तो बात छोड़िए, अइम्मा मासूमीन की अक्ल की तो बात छोड़िए, ये तो हमारी अक्लों से परे हैं, ये हमारी अक्लों में कामिल नहीं समा सकते हैं। जो इनसे मुंसलिक हो गया, दुनिया उसके इल्म का और अक्ल का अंदाज़ा नहीं लगा सकती। जो इनके दर से, अहले बैत के दर से मुंसलिक हो गया, वो इतना आकिल हो जाता है कि दुनिया उसके अक्ल का अंदाज़ा नहीं लगा सकती। याद रखिएगा, अक्ल क्या है? अक्ल वो है कि जिसके ज़रिए से इंसान हक का इत्तबा करे, हक का साथ दे। अगर इंसान हक की जानिब नहीं है, दुनिया चाहे उतना जिसको उसको आकिल कहे, दुनिया चाहे जितना बड़ा दानिश्वर कहे, दुनिया चाहे जितना दाना कहे, मगर वो आकिल नहीं है बल्कि अहमक है। और दुनिया चाहे जिसे दीवाना कहे, अगर वो हक के साथ है तो उससे बड़ा कोई दाना नहीं है, उससे बड़ा कोई अकलमंद नहीं। यही वजह पहलोल दाना, दुनिया जिसे दीवाना समझती थी, मगर जब वो हक के रास्ते पर है तो उससे बड़ा कोई दाना नज़र नहीं आया अपने वक्त में। याद रखिए, पहलोल दाना की अक्ल का अंदाज़ा कोई लगा सकता है? मैंने कहा आले मोहम्मद से जो मुंसलिक हो गया, उसकी अक्ल का कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। आप देखिए हिकमत जनाब बहलोल दाना की। जब बादशाह ने तलब किया कि हम तुम्हें काजी बनाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि आप हमारी हुकूमत की तरफ से काजी मुकर्रर हो जाए, बहलोल दाना ने इनकार कर दिया, कहा मैं इस कजावत के लायक नहीं हूँ। अल्लाह अकबर, देखिए इस जुमले में कितना हाजिर जवाबी है जो अहले बैत के दर से मुंसलिक हो जाता है। कहा मैं इस कजावत के मनसब के लायक नहीं हूँ। अल्लाह अकबर, बादशाह कहता तुम झूठ बोल रहे हो। देखिए कितनी हिकमत से एक जालिम के अंडर काम करने से बचने का तरीका ढूंढा है कि जो जालिम के साथ काम करता है, याद रखिए अगर जालिम हुकूमत है, जब तक इमाम की ताईद ना हो तब तक कोई जालिम के साथ नहीं रह सकता। अगर जिसे इमाम कह दें बस वही रह सकता। अभी आगे आकर उसे भी बयान करूंगा आपकी खिदमत में। बहलोल कहते हैं कि मैं इस कजावत के लायक नहीं हूं। का तुम झूठ बोल रहे हो? का सुन, अगर मैं सच बोल रहा हूं तो मैं इस ओहदे के लायक नहीं हूं, और अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो एक झूठे को काजी बनने का हक नहीं होता। ये है अक्ल कि जिसका इस्तेमाल करके दुश्मन को लाजवाब कर दिया। आप इंसाफ से बताइए कितना अच्छा जवाब दिया कि अगर मैं सच बोल रहा हूँ तो इस ओहदे के लायक नहीं हूँ, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो एक झूठे को कजावत का हक नहीं है। गोया बहलोल दाना ने रहती दुनिया तक ये पैगाम भेज दिया और पहुँचा दिया कि देखो अगर कजावत का हक कोई रखता है तो वही रखता है जिसके यहाँ किस्म का इम्कान न पाया जाता हो। दुनिया चाहे जिसे सिद्दीक अकबर कहती रहे, मगर हमारी नजर में सिद्दीक अकबर सिर्फ मौलाए कायनात है कि जिनकी जिंदगी में कभी किस्म का इम्कान न पाया गया। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए जो कम अक्ल वाले हैं, ना समझ हैं, उनसे बड़ा नुकसान हुआ है, और जो आकिल हैं उनसे बड़ा फ़ायदा हुआ है, चाहे भले ज़माने वो दीवाना बन के रहे हों। बहलोल दाना का बहुत ही मशहूर वाक़या, अबू हनीफा एक जगह बैठ के अपने शागिर्दों को, शायद आपका सुना हुआ, बारहा सुना हुआ, अपने शागिर्दों को दर्स दे रहा और इसी दौरान इमाम की बातों पर एतराज़ करता, कहता है कि मुझे इनकी बातें समझ में नहीं आती। बहलोल ने जब ये देखा कि कुछ ऐसी गुफ्तगू हो रही है, ठहर गए।
अब उसने कहा कि देखिए मुझे एक बात तो ये समझ में नहीं आती कि वो कहते हैं शैतान जहन्नम में जलाया जाएगा, मुझे ये समझ में नहीं आता कि जो चीज़ आग से बनी है और जहन्नम भी आग है तो आग आग को कैसे अज़ियत पहुंचा सकती है। दूसरी बात की ये कि देखिए यहीं मैंने उस दिन की मजलिस में बयान किया था कि हमारा अकीदा ये है कि खुदा को नहीं देखा जा सकता, ना दुनिया में ना आखिरत में, वो काबिले दीद नहीं है। तो क्या इतराज़ करते हैं कि वो कहते हैं कि खुदा को नहीं देखा जा सकता और खुदा मौजूद भी है, मुझे ये नहीं समझ में आता कि जो चीज़ मौजूद है उसे दिखाई देना चाहिए, कैसे मुमकिन है कि जो चीज़ हो और दिखाई ना दे। तीसरी बात ये कि जो इमाम की समझ में नहीं आती, अच्छा बहलोल दाना देखिए कि ठहर गए, याद रखिएगा कि ये भी अंदाज मोहब्बत का है, ये भी मोहब्बत की एक अलामत है कि इंसान जब किसी अपनों का जिक्र सुनता है तो ठहर जाता है। अब एक मिसाल आपकी खिदमत में पेश कर दूं, आपने देखा होगा आपके साथ अक्सर ऐसा हुआ होगा, आप जिससे मोहब्बत करते हैं, आपके दिल में जिसके लिए मोहब्बत है, आपके दिल में जिसके लिए इज्जत है, आपके दिल में जिसके लिए अजमत है, आप चल रहे हैं रास्ते से गुजर रहे हैं, 1,000 अफराद आपके दरमियान से गुजर गए, 1,000 अफराद की गुफ्तगू हो रही है, मगर किसी गुफ्तगू पर आप ठहरते नहीं, लेकिन जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिसको आप चाहते हैं, जिसकी आप इज्जत करते हैं, अगर किसी बज़्म में उसका नाम आता है तो आप फौरन ठहर जाते हैं। कि होता है कि नहीं होता, आप फौरन ठहर जाते हैं। क्यों ठहर रहे हैं? का इंसान जितना चाहे गाफिल हो, जब अपनों का तस्किरा होता है तो फौरन मुतवज्जे हो जाता है, ठहर कर सुनने लगता है, और गैरों का चाहे जितना तस्किरा हो रहा हो उस पर कान नहीं धरता, तवज्जो नहीं रखता। अब आप समझे कि हम अपने बच्चों को कहीं जाने से क्यों नहीं रोकते कि फला महफिल में ना जाना, फला महफिल में ना जाना, फला बज्म में ना जाना, फला जलसे में ना जाना। क्यों? इसलिए कि हमें एतमाद है कि हमारी माओ ने अपने बच्चों की ऐसी तरबियत की है कि इनके दिलों में आले मोहम्मद के अलावा और किसी की मोहब्बत है ही नहीं। जब तक आले मोहम्मद का तस्किरा ना होगा, दूसरों का तस्किरा होता रहेगा, तब तक ये उधर मुतवज्जे ही नहीं होंगे, तब तक ये उधर मुतवज्जे ही नहीं होंगे। इंसान मुतवज्जे उधर होता है कि जिससे मोहब्बत करता है उसका तस्करा हो रहा होता है। यही वजह है कि हम अपने बच्चों को कहीं जाने से नहीं रोकते, इसलिए कि हमें एतमाद है कि हमारा बच्चा किसी फालतू बज्म की बातों को नहीं सुनेगा। बहरहाल बहलोल्ला ना ठहर गए और एतराज सुन रहे हैं कि अगर खुदा है तो उसे दिखाई देना चाहिए, आग आग को अजियत कैसे पहुंचा सकती है, और बंदा अपने आमाल में मुख्तार है, इमाम फरमाते हैं अपने अफाल में मुख्तार है। और मैं कहता हूं कि जब बगैर इज़्ने खुदा के एक पत्ता नहीं हिल सकता तो बंदा कैसे हिलेगा, ये एतराजात कर रहा। ये सारे एतराजात करते करते एक मरतबा बहलोल दाना ने एक मिट्टी का ढेला उठाया, उसके सर पर खींच के मारा। जब सर पर खींच के मारा तब उसे चोट लगी, चीखने लगा, चिल्लाने लगा, शागिर्द दौड़े और बहलोल दाना को पकड़ कर लेकर फैसला काजी तक पहुंचा। काजी ने पूरी बहस सुनी। एक मर्तबा काजी के दरमियान कहता है, काजी के दरमियान कहता है कि मुझे बहलोल ने मारा है, अल्लाह अकबर, मुझे बहलोल ने मारा। तो बहलोल दाना कहते हैं कि नहीं, तुझे मैंने नहीं मारा। कहा तुम झूठ बोल रहे हो? कहा नहीं। क्यों? इसलिए कि तू ही तो कह रहा था कि बंदा अपने अफआल में मुख्तार नहीं है, बल्कि जो कुछ भी करता है खुदा करता है, तो मैंने तुझे कहां मारा बल्कि खुदा ने मारा है। अब इतना सुना
کہ سننے کے بعد کہتا ہے مجھے درد ہو رہا ہے تم باتیں بنا رہے ہو. کہا اچھا تمہیں درد ہو رہا ہے مجھے دکھاؤ تو درد کیا چیز ہے, مجھے تو درد نظر نہیں آ رہا ہے. اللہ اکبر. وہ کہتا تم احمق ہو, درد کوئی دیکھنے کی چیز ہے. تو بہلول کہتے ہیں ابھی تو کہہ رہا تھا کہ جب خدا ہے تو اسے دکھائی دینا چاہیے, تو جب درد ہے تو اسے بھی دکھائی دینا چاہیے. پھر اس کے بعد کہتا ہے کہ مجھے چوٹ لگ گئی, اذیت پہنچ رہی ہے, درد ہو رہا ہے, اور تم ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہو, مجھے چوٹ لگی ہوئی ہے. کہا اچھا تمہیں چوٹ لگ گئی. کہاں؟ کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ تمہیں چوٹ لگ گئی. کہا کیوں؟ تم نے تو ابھی مٹی کے ڈھیلے سے مارا ہے تو چوٹ نہیں لگے گی. کہا نہیں. کہا کیسے؟ کہا تم ہی تو کہہ رہے تھے کہ جو چیز آگ سے بنی ہو اسے آگ کیسے اذیت پہنچا سکتی ہے, تو جب آگ آگ کو اذیت نہیں پہنچا سکتی تو مٹی مٹی کو اذیت کیسے پہنچا سکتی ہے. جب بہلول نے یہ جواب دے دیا تو ایک مرتبہ جھلا گیا, اور جھلانے کے بعد واپس چلا گیا. یہ ساری باتیں یہاں تمام ہو گئی, اور تمام ہونے کے بعد میں کہوں گا بہلول دانا دست ادب جوڑ کر آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, آپ محب اہل بیت ہیں, اہل بیت کے در سے منسلک ہیں, آپ اتنے عاقل اتنے دانا کہ آپ کا مقابلہ کرنے والا کوئی نہیں ہے, آپ کی باتوں کے آگے کوئی گفتگو کرنے والا نہیں ہے. آپ نے صرف کھیل کھیل میں جو فیصلے کر دیے ہیں آج دنیا اس سے عبرت حاصل کر رہی ہے. آپ تو علوم آل محمد سے آگاہ ہیں, آپ تو اہل بیت کے در سے منسلک ہیں, آپ کے علم کا کیا کہنا, آپ کے علم کا کیا کہنا. اگر آپ کو اس کا جواب ہی دینا تھا ابو حنیفہ کا تو یہ کون سا طریقہ تھا, قرآن سے دلیل پیش کرتے, اگر نہ مانتا تو احادیث پیش کرتے. مگر بہلول نے نہ قرآن سے دلیلیں پیش کیں نہ احادیثوں سے استدلال کیا, بلکہ مٹی کا ڈھیلا اٹھایا اور مارا, اور مارنے کے بعد یہ بتایا کہ دیکھو یہی تو آل محمد کے در سے منسلک ہو جانے کا کمال ہوتا ہے, یہی تو آل محمد کے در سے منسلک ہو جانے کا کمال ہوتا ہے کہ جب انسان ان کے در سے منسلک ہو جاتا ہے تو بڑے بڑے مسئلے ایک مٹی کے ڈھیلے سے حل کرتا ہوا نظر آتا ہے. بڑے بڑے مسئلے ایک مٹی کے ڈھیلے سے حل کرتا ہوا نظر آتا ہے. میں کہوں گا بہلول دانا ارے قرآن سے دلیل پیش کرتے, احادیث کو پیش کرتے, رسول کی حدیثوں کو بیان کرتے, قرآن کی آیتوں کو بیان کرتے, مگر نہ آپ نے قرآن کی آیتیں پیش کی نہ احادیث پیش کی. یہ کون سا طریقہ آپ نے اپنایا کہ مٹی کے ڈھیلے سے اٹھایا اور مار دیا؟ عجب نہیں آواز آئے, نادان اہل بیت کا جاننے والا ہے اور اتنا بھی نہیں سمجھتا کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. صلوات پر محمد وآل محمد. لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے, تو یہ ہیں اہل بیت کے در سے منسلک ہونے والے. اور یاد رکھیے کہ عقل کا بڑا دخل ہے. دنیا نے آپ دیکھیے کہ میں نے کہا نا کہ ایسے چاہنے والے جو غیر عاقل ہیں ان سے بھی بڑا نقصان ہوا. جنگ صفین آپ اٹھا کر دیکھیے کہ جب پروپگنڈا شروع ہوا, نازوں پر قرآن بلند ہوا, تو کیا ہوا؟ جو لشکر مولا کائنات میں تھے وہ لوگ بھی آ گئے علی کی خدمت میں کہ اب جنگ روک دیجئے, مالک اشتر کو بلا لیجیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں بھی اس بات کا علم نہیں تھا کہ حق کس کے جانے, ان کی بھی عقل تکمیل تک نہیں پہنچی تھی. اگر عقل کامل ہوئی ہوتی تو وہ اس بات کا احساس کرتے کہ چاہے جتنا پروپگنڈا ہو جائے جہاں علی ہے وہیں حق ہوا کرتا ہے, مگر نہیں وہ آ گئے. اور یاد رکھیے یہی تو ہوا نا پیغمبر کے گزر جانے کے بعد, یہی ہوا. آپ سوچئے کہ وہ نبی کہ جو ایسے جہالت کے ماحول میں آیا اور آنے کے بعد اپنی تبلیغ کے ذریعے سے اور اپنے کردار کے ذریعے سے انسان کو اس منزل کمال تک پہنچا دیا,
कि उनके अंदर ये एहसास होने लगा कि नहीं, अगर किसी ने मेहनत की है तो उसे कुछ उजरत देना चाहिए। तभी तो आए थे ना रसूल की खिदमत में कि या रसूल अल्लाह अजर रसालत ले लीजिए, आपने बड़ी जहमत की, आपने बड़ी मशक्क़तें उठाई हैं। ये लोगों का जमा होकर आना और पैगंबर की जहमत का ख्याल करना इस बात की दलील है कि पैगंबर ने अपने किरदार और अपनी तबलीग से इनको बुलंद मकाम अता कर दिया है, वरना ये पस्ती की जानिब थे, जहालत की जानिब थे। मगर याद रखिए कि बाद पैगंबर कितने हालात ख़राब कर दिए गए, आपको मालूम है, इंसानों की अक्ल पर पर्दा पड़ गया और इसी चीज़ की तबलीग की गई कि इंसान हक को ना पहचान सके, ना हक का साथ दे सके। यही किया गया, यही वजह चुनांचे मिलता है कि एक मरतबा मुआविया मौलाए कायनात से जंग करने से पहले उमर आस से कहता है कि मैं अपने अफराद को आजमाना चाहता हूं कि ये अली से जंग करने के लायक हैं कि नहीं। का अच्छा, आजमाना चाहते हो? कहा हाँ। का ये तो बहुत अच्छा काम सोचा है तुमने। का मैं तरीका बताता हूं कैसे आजमाया जाए, और ये अच्छी भी बात है इसलिए कि जो अकलमंद होगा वो कभी अली से मुकाबला नहीं करेगा। ये कौन कह रहा है? ये उमर आस कह रहा है। जिनके यहाँ अकल पाई जाती है वो कभी अली से मुकाबला नहीं करेगा, यानी दुश्मन है तब भी ये जान रहा है कि अली के मुकाबले में कोई अकिल नहीं आ सकता, गैर अकिल का ही काम है। अली के मुकाबले में अकलमंद नहीं आता, जो अक्ल जिसके पास ना हो वही आता। तो कहा हाँ चलो आजमाते हैं। कहा ऐसा है कि हुकूमत की तरफ से ऐलान कर दो कि अब से जो भी कद्दू खाएगा, जिसके यहाँ कद्दू बनेगा, वो कद्दू को ज़िबह करके, कद्दू को ज़िबह करके तब पकाएगा जैसे गोसफन ज़िबह किया जाता। अल्लाह अकबर। अब इस हुक्म को जैसे ही उसने सादिर किया, लोग इस पर अमल भी करने लगे, लोग इस पर अमल भी करने लगे। धीरे धीरे ये शाम से खबर इराक तक आई, मौलाए कायनात तक, कि ऐसा ऐसा वहाँ हुआ है। तो मौलाए कायनात ने बड़ा अफसोस किया, कहा कि ऐसी तबलीग और ऐसा काम किया गया है, इंसान को इतनी पस्ती की जानिब लेकर जाया गया है कि उसे जो हुक्म दिया जाता है वो अंजाम देने लगता, अपनी अक्ल का इस्तेमाल नहीं करता। तो सोचिए ऐसे अफराद अगर अली के मुकाबले में आ जाए तो ताज्जुब की क्या बात है। ऐसे अफराद अगर अली से जंग करने के लिए आ जाए तो ताज्जुब की क्या बात है। और यही नहीं, एक वाक्या और मिलता है जो बहुत मशहूर है कि इनकी अकलों पे कितने पर्दे पड़े हुए। चुनांचे मिलता है कि एक इराकी शाम में जाता है और शाम में पहुंचता है, अपने ऊंट से नीचे उतरता है कि एक शामी आता है और आने के बाद उसकी ऊंट की रस्सी को पकड़ता है और खींच के कहता है कि ये मेरी ऊँटनी है, तुमने इसे चुराया है। आपको पूरे वाकयात मालूम, तुमने इसे चुराया है। यहाँ तक कि मामला बढ़ता रहा, फैसला ना हो सका कि ये फैसला पहुँचा किसके पास? काजी के पास। यहाँ तक कि यह फैसला पहुँचा अमीर शाम के पास। उसके बाद तारीख बताती है कि 50 शामियों ने इस बात की गवाही दी कि यह ऊँटनी शामी की है। 50 शामियों ने यह गवाही दी, लिहाजा वो ऊँट उस शामी को दे दिया जाता। फिर उसके बाद वो इराक से जो आया हुआ रहता है जिसका ऊँट है, वो कहता है कि आपने फैसला तो कर दिया मगर पहले ये तो तहकीक कर लीजिए कि वो ऊँट है कि ऊँटनी है, ऊँट है कि ऊँटनी है। तो जब तहकीक की जाती है तो मालूम होता कि नहीं, वो ऊँटनी नहीं, ऊँट है। तो ऐसे अफराद की परवरिश की गई कि जिन्हें ऊँट और ऊँटनियों में तमीज नहीं है तो उन्हें हक और बातिल की क्या तमीज होगी, उन्हें हक और बातिल की क्या तमीज होगी। यही वजह है
कि जब वो इराकी इराक की जानिब पलटने लगा तो उससे कहा गया, किसने कहा, अमीर शाम ने, कि जाकर अली से कह देना क्या ऐसे अफराद से जंग करने के लिए आमादा रहे जिन्हें ऊंट और ऊंटनी में तमीज नहीं है। यानी ऐसे अफराद को जमा करके अपने आप पर फख्र मुबाहत करना, ये हालात हो गए थे। अब आप समझे इमाम हुसैन के कयाम की अजमत। इमाम हुसैन की कयाम का मकसद ये भी था कि इंसानी अकलें इतनी पस्ती की तरह चली गई थी कि ऊंट और ऊंटनी का तमीज, ऊंट और ऊंटनी का फर्क भूल बैठी थी। अरे हुसैन के कयाम से यही तो हुआ कि इतना बुलंद मेयार कर दिया हुसैन ने अकल का कि दुनिया हक को भी पहचानने लगी, बातिल को भी पहचानने लगी। सलावत पर मोहम्मद व आल मोहम्मद। तो मैंने कहा कि जो भी अहले बैत के दर से मुंसलिक हो जाता है उसकी अजमत तक कोई नहीं पहुंच सकता, उसके मर्तबे तक कोई नहीं पहुंच सकता। आप सोचिए कि ऊंट और ऊंटनी का फ़र्क ना हो, जिसे ना मालूम, वो अगर अली के मुकाबले में आ जाए तो इसमें हैरत की बात नहीं। अब आप समझिए कि चंद बरसों में मुसलमानों के हालात क्या हो गए थे। और मैंने कहा कि इमाम हुसैन के क़याम की बुनियाद पर आज दुनिया हक और बातिल को पहचान रही है। इमाम हुसैन के क़याम और वाकई करबला ने हक और बातिल के दरमियान फासला पैदा किया, एक ख़त खींच दिया है कि हक किधर है और बातिल किधर है। और याद रखिए ये थे बहलोल दाना कि जो इनके दर से मुंसलिक हो गए और उन्होंने अपना फरीज़ा नहीं समझा कि जालिम हुकूमत में कोई ओहदा लिया जाए, लिहाजा अपनी अक्ल का इस्तेमाल करके दुनिया वालों को ये बताया कि देखो अगर अक्ल का इस्तेमाल करोगे तो कभी भी जालिम के सामने ज़ेर नहीं हो सकते, हमेशा जालिम के सामने सर झुका कर खड़े रहोगे, सर झुकाने की ज़रूरत नहीं। और मैंने कहा कि अगर इमाम इजाज़त दें तो आप कहीं भी काम कर सकते। और जैसा कि आपको मालूम है आज शब विलादत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। आइए इनके एक सहाबी के बारे में बताते हैं आपको। चूंकि अभी मैंने किसी से पूछा था कि आज मसाइब पढ़ना है तो लोगों ने कहा मसाइब नहीं पढ़ना, मसाइब नहीं होगा, या आप लोग की मर्ज़ी हो तो हो भी सकता है, वैसे मेरे ख्याल से होना नहीं चाहिए। शब विलादत की एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के एक सहाबी अली इब्न यक़्तीन, आप इनकी अज़मत को ऐसे समझिए, इनके ईमान को और इनकी मोहब्बत को ऐसे ही समझ लीजिए कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के पास न जाने कितने अफराद आते रहे कि हमें हुकूमत में नौकरी मिल रही है, हमें इजाज़त दे दीजिए, मगर मौला ने किसी को इजाज़त नहीं दी, मौला ने किसी को इजाज़त नहीं दी। आप जानते हैं क्यों? इसलिए कि ये इमामत है, इमाम अपने माँ कबल और माँ बाद का इल्म रखता है, क्या हो चुका है ज़माने में, क्या होने वाला है, ये भी इमाम जानता है। लिहाजा जो लोग आते रहे कि हमें इजाज़त दीजिए, हमें नौकरी मिल रही है,
हमें अच्छी तनख्वाह मिल रही है, मगर इमाम जब निगाह करते हैं तो देखते हैं कि नहीं, हुकूमत का कारिंदा बनने के बाद इसके बहकने के इम्कान है, लिहाजा मना कर दे रहे हैं कि नहीं तुम्हें इजाजत नहीं। लेकिन इसी के बरक्स अली इब्ने यक्तीन को हुकूमत की तरफ से ऑफर हुआ, बुलाया गया कि आपको यहां ओहदा दिया जाता है, मगर अली इब्ने यक्तीन ने जो ओहदा लेने के लिए तैयार नहीं, आप यहीं से अजमत को समझिए, ओहदा लेने के लिए तैयार नहीं, बार बार इसरार हो रहा मगर ओहदा लेने के लिए तैयार नहीं है। मगर इमाम से जब मुलाकात होती है तो इमाम कहते हैं कि जब तुम्हें वहां ओहदा दिया जा रहा है तो लेते क्यों नहीं, तो कहा मौला मुझे खौफ है कि कहीं हुकूमत का कारिंदा होने के बाद मैं बहक ना जाऊं, तो मौला फरमाते हैं ओहदा लेना तुम्हारा काम है, हिफाजत करना हमारा काम है। मौला जानते थे कि ईमान को ये बहकने वाले नहीं है, ये बहकने वाले नहीं, लिहाजा अली इब्ने यक्तीन को ओहदा मिल गया। अब जितने ओहदेदारान वहाँ थे, क्योंकि देखिए अली का चाहने वाला जिस बज़्म में भी होता है, अहले बैत का चाहने वाला जिस बज़्म में भी होता है, उसका अंदाज़ मुनफरिद होता है, उसका तरीक़ा मुनफरिद होता है, उसका कलाम मुनफरिद होता है, सब उससे मुतासिर होते हैं, लिहाजा लोग जलने लगे, खौफ खाने लगे, अब तरह तरह के बहाने ढूंढ रहे हैं कैसे इसे फंसाया जाए, कैसे इन्हें जलील किया जाए, इन्हें रुस्वा किया जाए, इन्हें सजा दिलाई जाए। लिहाजा मिलता है कि जासूसी करने लगे, छुप छुप कर देखने लगे, छुप छुप कर देखने लगे। लिहाजा मिलता है कि बादशाह ने एक मरतबा अली इब्ने यक्तीन से खुश होकर उन्हें एक कीमती लिबास दिया, उन्हें एक कीमती लिबास दिया। अली इब्ने यक्तीन चूंकि मौला के चाहने वाले थे, इमाम की खिदमत में आए और आने के बाद अर्ज करते हैं मौला इस लिबास पर हक आपका है, इसलिए कि ये उसी के ज़ेब-ए-तन होगा कि जो बेहतर और अफजल हो रहा, आपसे अफजल इस कायनात में कोई ज़ात नहीं है। इमाम कहते हैं मैंने तुम्हारे तोहफे को कबूल किया, हदिये को, मगर इसे तुम अपने पास रखो, ये तुम्हारे काम आएगा। क्या काम मौला ने, इसे अपने पास रखो, ये तुम्हारे काम आएगा। जैसे ही मौला ने यह कहा, अली इब्ने यक्तीन के समझ में नहीं आया कि मेरे काम आएगा क्या मतलब, यही सोचते रहे। लेकिन एक वक्त वो आया, मैंने कहा ना कि जासूसी की जाती थी, लोगों ने देख लिया कि ये गए हैं, दे दिया, तो लिहाजा अब मुखबिरों ने आकर खबर दी बादशाह को कि जिसको आप नवाज रहे खुश होकर वो तो शिया है, वो तो इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम का चाहने वाला है, उनका मानने वाला है, आपने जो लिबास उसे दिया था वो लिबास ले जाकर उसने अपने इमाम की खिदमत में पेश कर दिया, इसलिए कि उसे उन्हें इमाम मानता है। जब ये कहा तो बादशाह ने कहा अच्छा, गुस्से में कहा जाओ अली इब्ने यक्तीन जिस हालत में भी हो उन्हें लेकर आओ मेरे पास। अली इब्ने यक्तीन को लाया गया, बादशाह ने गुस्से से कहा ये बताओ जो मैंने तुम्हें लिबास अदा किया था वो कहाँ है, कहा वो फला जगह मेरे हुजरे में फला संदूक में महफूज है, अल्लाह अकबर, फला संदूक में महफूज है। सिपाहियों को भेजा जाता है, जाते हैं, जाने के बाद संदूक को खोलते हैं, लिबास मिलता है, बादशाह की खिदमत में पेश करते हैं, बादशाह देखता और खुश हो जाता है कि मैं तो दूसरों के बहकावे में तुम पर शक कर रहा था, अल्लाह अकबर। जब ये वाकया पेश आया तो अली इब्ने यक्तीन को तब मालूम हुआ कि मौला ने क्यों फरमाया था कि ये तुम्हारे काम आएगा, इसलिए कि मौला की निगाहों में वह मंदर था कि अली इब्ने यक्तीन के खिलाफ दुनिया प्रोपगंडा करेगी, उन्हें फंसाया जाएगा, अगर ये लिबास उनके पास होगा तो उनकी हिफाजत करेगा। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद।
तो ये है इमाम जिनकी दूरबीनी ये है कि याद रखिए ये भी पैगाम मिलता है, जो सच्चा आशिक अहले बैत होता है, जो सच्चा मुहिब अहले बैत होता है, दुनिया की किसी भी मुसीबत में फंस जाए उसकी हिफाजत करना अहले बैत का काम है, उसकी हिफाजत करना इमाम का काम है। अब आप समझे कि जो हमारे सिपाही रोजा हाय मुकद्दसा की हिफाजत कर रहे हैं, पूरी दुनिया की ताकतें इस बात पर सर्व हो गई कि रोजों को मिसमार कर दिया जाए, तबाह कर दिया जाए, बर्बाद कर दिया जाए, मगर उन मुजाहिदों का कुछ नहीं कर पाए। क्यों? इसलिए कि जो अहले बैत के जाने वाले होते हैं उनकी जिम्मेदारी, उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी इमाम की और अहले बैत की हुआ करती है। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जज़ाकअल्लाह। इमाम की हिफाजत की जिम्मेदारी होती है, लिहाजा जब जब कोई सच्चा आशिक़े अहले बैत मुसीबत में मुब्तला होता है तो मदद करने के लिए अहले बैत आते हैं। उसकी मदद के लिए अब आप समझें कि जब भी हम मुसीबतों में होते हैं तो क्यों अली को पुकारते हैं? इसलिए कि हम अली के चाहने वाले हैं, और मुसीबतों में हमारी मदद को अली ना आएंगे तो फिर कौन आएगा? और याद रखिए, जिसके जिसकी मदद के लिए अली आ जाए फिर उसे किसी और की मदद की ज़रूरत भी नहीं हुआ करती, उसे किसी और की मदद की ज़रूरत नहीं हुआ करती है, याद रखिए। तो इमाम की जिम्मेदारी होती है अपने चाहने वालों की हिफाजत कर। एक वाकया और मिलता है, दुनिया ताज्जुब करेगी। एक मरतबा वजू की बहस छिड़ी अली इब्ने यक्तीन के दरमियान। अली इब्ने यक्तीन को मौला पैगाम भेजते हैं, हुक्म देते हैं कि ऐसा है कि आज से तुम ऐसे ही वजू करो कि जैसे हुकूमत के कारिंदे और हुकूमत के अफराद वजू करते हैं, हमारे बताए हुए तरीके पर वजू नहीं करना। अली इब्ने यक्तीन ताज्जुब करते हैं, मौला ऐसा हुक्म दे रहे हैं। देखिए यही बात है कि कभी कभी इंसान हिकमत इमाम को नहीं समझ पाता, वो बाद में समझ में आता है कि इमाम की हिकमत क्या है। अली इब्ने यक्तीन चूँकि मौला के चाहने वाले थे, और चाहने वाले की ये दलील होता है कि वो अपने मौला का ताबे होता है, अपने मौला का ताबे होता है, और जो मौला का ताबे होता है, याद रखिए, बज़ाहिर तो वो समझ ले कि हमें मुसीबत में मुब्तला किया जा रहा, मगर हकीकत में कभी भी आले मोहम्मद अपने चाहने वालों को मुसीबतों में नहीं मुब्तला करते, परेशानियों में नहीं मुब्तला करते। कहा कि ऐसे ही वजू करो, जब वजू का हुक्म दे दिया तो वैसे ही वजू करने लगे। अच्छू कि इमाम ने हुक्म दिया था, आप जानते हैं इसकी मसलियत क्या थी? मसलियत ये थी कि अभी ये वाकया गुजरा था लिबास वाला, कि लोगों ने फिर कान भरने शुरू कर दिए कि वो तो जैसे ही इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम नमाज बताते हैं वैसे ही पढ़ते हैं, जैसे वो वजू बताते हैं वैसा वजू करते हैं। तो बादशाह ने कहा कि ये लोग बार बार आके शिकायत कर रहे हैं, ऐसा है क्या? मुझे ख़ुद तहकीक करना चाहिए, लिहाजा सबको वापस कर दिया, कहा जाओ इस बात की तहकीक मैं खुद करूँगा। लिहाजा जब नमाज का वक्त हुआ, अली इब्ने यक्तीन नमाज के लिए उठे, तो अब बादशाह ने चुपके से देखना शुरू किया कि अली इब्ने यक्तीन किस तरीके से वजू करते हैं। जो राज तरीका है हुकूमत का उस तरीके से, या उनके इमाम ने जो बताया है उस तरीके से। अल्लाह अकबर। अली इब्ने यक्तीन चूंकि इमाम का हुक्म था, जब इमाम का हुक्म है तो करना ही है, वैसे ही वजू करते थे जैसा हुकूमत का राज तरीका था, वैसे ही वजू किया। जैसे ही कामिल वजू कर चुके, बादशाह आवाज़ देता है और बुलाकर अपने गले से लगा लेता है।
ہے، کہتا یہ لوگ تمہاری دشمنی میں مجھے بہکا رہے تھے، مگر آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، اب مجھے تم پر اعتماد ہو گیا ہے، اب جو تمہارے خلاف بولے گا میں اسے سزا دوں گا۔ اللہ اکبر۔ دیکھا ایک امام کی بات ماننے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ دشمن بھی اعتماد کر لیتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ جو سچا چاہنے والا ہوتا ہے وہ امام کا مطیع اور فرما بردار اطاعت گزار ہوا کرتا ہے، وہ نہیں سوچتا کہ امام کس بات کا حکم دے رہے ہیں، بلکہ ہر اس کام کو انجام دیتا ہے کہ جو امام حکم دے رہے ہیں، چاہے اس کے سمجھ میں آئے اور چاہے سمجھ میں نہ آئے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ امام کی خدمت میں ہارون مکی کا واقعہ کیا ہے، ہارون مکی آتے ہیں اور اس سے پہلے ایک شخص آتا ہے۔ یہی تو چاہنے والوں کا فرق ہے، شخص آتا ہے، آنے کے بعد دعویٰ کرتا ہے کہ امام کے چاہنے والے ہیں، کہا تھا نور میں کود جاؤ، تو کیا کہتا ہے، ہم آپ کے چاہنے والے ہیں اور آپ ہمیں ہلاکت کی طرف ڈال رہے ہیں، ہمیں اذیت دینا چاہ رہے ہیں، مگر نادان اسے نہیں معلوم کہ امام جس چیز کا حکم دے دے بظاہر بھلے ہلاکت لگے مگر وہ ہلاکت نہیں ہوا کرتی ہے۔ لہذا جب ہارون مکی آتے ہیں حکم ہوا کہ ہارون تنور میں کود جاؤ، ہارون فوراً تنور میں کود جاتے ہیں، ڈھکن بند کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ جو دعوے محبت کر رہا تھا یہ کیا سوچ رہا تھا کہ ہلاک ہو گئے ہوں گے، جل گئے ہوں گے، نیست و نابود ہو گئے ہوں گے، اب تو راکھ بن گئے ہوں گے، اب تو ہڈیاں بھی جل کر راکھ بن گئی ہوگی، مگر نہیں، جب تنور کھولا گیا تو کیا دیکھا گیا کہ ہارون مکی تسبیح اور تحلیل پروردگار کر رہے ہیں، آگ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی ہے۔ اب یہی سے تو ثابت ہوا دو باتیں سمجھ میں آتی ہیں، ایک یہ کہ جو امام کا اتباع اور امام کے حکم کی اطاعت کرتا ہے اسے دنیا کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اسے دنیا کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اور دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ جو امام کا محب اور چاہنے والا ہوتا ہے اسے آگ کبھی نقصان نہیں پہنچاتی، چاہے دنیا کی آگ ہو چاہے آخرت کی آگ ہو۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ یاد رکھیے جو اہل بیت کا چاہنے والا ہوتا ہے، جو حسین کا چاہنے والا ہے، جو علی کا چاہنے والا ہے، اسے آگ نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ کل ہارون مکی نے یہ ثابت کیا تھا عمل کر کے، امام کی اطاعت کر کے۔ آج ہم آگ پر انگاروں کا ماتم کر کے دنیا والوں کو بتاتے ہیں کہ اگر تمہیں یقین نہ ہو کہ آگ محب علی کو نقصان نہیں پہنچاتی تو آؤ ہم آگ کا ماتم کر کے بتاتے ہیں دنیا والوں کو، دیکھو یہ آگ محب علی کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، اس لیے کہ اللہ نے اسے دشمن علی کے لیے خلق کیا ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ لہٰذا اسی کے ساتھ، ان چند دعائی کلمات کے ساتھ میں اپنی بات کو تمام کرتا ہوں کہ پروردگار ہمیں توفیق کرامت فرما کہ ہم علی، اولاد علی اور آل محمد کی اتباع کر سکیں، ان کی پیروی کر سکیں۔ پروردگار ہمیں توفیق کرامت فرما
کہ ہم سے کوئی ایسا کام نہ ہونے پائے کہ جس سے اللہ رسول اور آل محمد ہم سے ناراض ہو. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد آل محمد کا, ہمارے اس عمل کو قبول فرما. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد آل محمد کا, جہاں جہاں بھی شیعان حضر کرار ہیں ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد آل محمد کا, ہم خطا کار ہیں, ہم گناہ گار ہیں, جانے انجانے میں اگر ہم سے گناہ سردد ہوئے ہیں تو پروردگار انہیں معاف فرما دے. پروردگار ہم خطا کار ہیں, ہم نا سمجھ ہیں, ہماری عقل اس قابل نہیں ہے کہ ہم آل محمد کے مرتبے اور مقام کو سمجھ سکیں. پروردگار ہمیں توفیق کرم عطا فرما کہ ہم ان کے مرتبے اور مقام کو سمجھ سکیں اور ان کا اتباع کر سکیں اور ان کے چاہنے والوں کے نقش قدم پر چل سکیں. پروردگار ان دعاؤں میں اہم ترین دعا یہ ہے کہ ہمارے آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے ناصروں میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وآخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.